हेलो गाइस, तो हमारे पास ये टीवीएस का इंटरक आया था। गाड़ी एक्चुअली इसके लिए आया था कि जैसे कि देख सकते हैं इससे इंजन से बहुत ज़्यादा साउंड आ रहा था। तो अभी हम लोग इसको खोलेंगे, ओपन करेंगे और क्या प्रॉब्लम था इसमें बताएंगे। और एक्चुअली ये गाड़ी हमारे यूट्यूब का वीडियो देख कर ही आया है, तो हम लोग इसको अभी सस्ते में काम करके देने वाले कस्टमर को, वो भी अच्छा काम। तो जैसे कि देख सकते हैं हम लोग ने पूरा इसका इंजन ओपन किया और इसमें जो प्रॉब्लम था हम लोग अभी इसको स्टार्ट करेंगे गाड़ी को फिटिंग करके पूरा, तो उसके बाद बताएंगे इसमें एक्चुअल में प्रॉब्लम क्या था गाड़ी के अंदर। जैसे कि देख सकते हैं हम लोग ने इसका इंजन का काम किया, अभी इसका पूरा साउंड एकदम स्मूथ हो गया। अभी इसके इंजन में कुछ भी प्रॉब्लम नहीं और काम भी एकदम परफेक्ट हो गया। इसका इंजन से कुछ आवाज़ भी नहीं आ रहा है अभी। और ये हमारे गैरेज का एड्रेस है।